बेटा, टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी, द वेरी फर्स्ट एटॉमिक थ्योरी इन दिस वर्ल्ड विच इज नियरली 150 ईयर्स अगो एंड इवन बेस्ट टुडे. मोस्ट ऑफ इट्स पॉइंट्स आर वेरी यूजफुल इवन टुडे इन मॉडर्न एटॉमिक थ्योरी. देर आर लिटल चेंजेस एंड देन बिकम्स अ मॉडर्न एटॉमिक थ्योरी. तो वट द मेन पॉइंट्स ऑफ डाल्टन एटॉमिक थ्योरी आर, नंबर वन, मैटर इज मेड अप ऑफ स्मॉल इंडिविजुअल पार्टिकल्स कॉल्ड एटम्स. कि सब तो छोटे पार्टिकल्स मैटर के पिछे केड़े होंगे, एटम्स. नंबर टू इज सेड कि एटम्स ऑफ सेम एलीमेंट्स आर सिमिलर इन ऑल रिस्पेक्ट्स लाइक शेप, साइज, एटॉमिक नंबर, मास एटसेट्रा. लाइक कार्बन के सारे एटम सिमिलर होंगे, क्लोरीन के सारे एटम सिमिलर होंगे. एटम्स ऑफ डिफरेंट एलीमेंट्स आर डिफरेंट इन ऑल रिस्पेक्ट्स, शेप, साइज, मास, नंबर एटसेट्रा. कि डिफरेंट डिफरेंट एलीमेंट्स जो एटम्स हैं अलग होंगे, जिसमें क्लोरीन एटम अलग है, ऑक्सीजन अलग है, नाइट्रोजन अलग है. Then the atom is the smallest part that take part in chemical reaction. कि chemical reaction जिहड़े break down इधर उधर एक दूसरे नाल exchange होंगे, सब तो छोटी particle जिहड़े change होंगे during the chemical reaction वो atoms ही होंगे. ये आज भी true है. Atoms of two or more element combine in a simple whole number ratio to form compound atom. What he said that atoms of two or more element combine in a simple whole number ratio to form compound atom. तो अज की डेट च आप की कहने मॉलीक्यूल, तो उन्हें बिल्कुल करैक्ट चीज़ कही सी. अज आप कहने कि टू और मोर एलीमेंट कंबाइन टू फॉर्म कंपाउंड, उस टाइम चाहता नाम उन्हें कंपाउंड नहीं रखिया, बट ये उन्हें दसता सी कि एलीमेंट्स कंबाइन करते हैं तो करते भी सिंपल होल नंबर रेशियो से, बट उन्हें प्रोडक्ट का नाम कंपाउंड एटम रखता सी. नाउअर डेज आप की कहने मॉलीक्यूल्स. Then another, he said that atoms can neither be created nor be destroyed during any physical or chemical change. And last, very important, he told that chemical reactions involved combination, separation or rearrangement of atoms. That means chemical reactions होने की क्या कि atoms की हो सकते हैं, या तो combine कर सकते हैं, you know, आप combination reaction कहने हैं, या separation मतलब breakdown वाले reaction, कि when वन मॉलिक्यूल ब्रेक डाउन टू गिव टू और मोर एलीमेंट्स, डीकम्पोजिशन रिएक्शन जिन्हों आप कहने. तो थर्ड, रीअरेंजमेंट तुम 10th च पढ़े से जोड़े डिस्पलेसमेंट या डबल डिस्पलेसमेंट रिएक्शनस. तो टाइप ऑफ रिएक्शनस भी सारे डाल्टन ने दसते कि एटम्स कैन अंडरगो कंबीनेशन, सैपरेशन और रीअरेंजमेंट ड्यूरिंग द कैमिकल रिएक्शनस. सो दीज आर सम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ऑफ डाल्टन एटॉमिक थ्योरी. Then with the little changes in some of these points, then comes the modern atomic theory. There are some limitations in Dalton's atomic theory which are covered up in the modern atomic theory. Like number one, according to Dalton, atom is indivisible, but according to modern theory, atom can be further divided into electron, proton and neutron. All of you know atom is composed of electron, proton and neutron. So this is one difference. Number two, atoms of same element may not be similar in all respects. For example, two isotopes of carbon, one is carbon 612 and one is carbon 614. Hai ta dono carbon de atom similar atom de element hai, lekin inna ch mass number da different hai. That means same element de atoms bhi thoda bahut difference ho sakta hai, like in isotopes. Third point is that ki atoms of different elements are different in all respect. But it has been seen that atoms of different element may have some similar properties. For example, mass number of calcium, which is metal, and argon, which is noble gas, is similar, 40 AMU. The different element, the atoms, be similar properties, ho sakdi hain. Hamesha different nahi hundi hain. Sometimes it may be similar. Jive calcium da atom, argon da atomic mass same hai. Number fourth, this was correct in Dalton theory, the modern ch bhi yahi hai. Ki atom is the smallest part which take parts in chemical reaction. Chemical reaction ch main part play karne wala atom hi hunda hai. Then the last point or important point of modern atomic theories is that atom of one element can be changed into atom of other element. Dalton's atomic theory says ki atom indestructible hai, ki atom nu apan change nahi kar sakde. लेकिन मॉडर्न देखिए कि क्या कि एटम्स चेंज हो सकते हैं. तो जिस मैथड नाल एटम्स एक तो दूसरे एलीमेंट चेंज होंगे, दिस इज कॉल्ड न्यूक्लियर ट्रांसम्यूटेशन. दीज आर कॉल्ड न्यूक्लियर रिएक्शंस, इन विच एटम ऑफ वन एलीमेंट इज कन्वर्टेड इनटू एटम ऑफ अदर एलीमेंट्स. फॉर एग्जाम्पल, यूरेनियम इज कन्वर्टेड इनटू प्लूटोनियम बाय ए मैथड कॉल्ड न्यूक्लियर ट्रांसम्यूटेशन.
एक एलीमेंट नूं आपां दूसरे एलीमेंट च कन्वर्ट कर सकते हैं, किवें कर सकते हैं, बाय चेंजिंग देयर न्यूक्लियस एंड एटोमिक नंबर। इन्हां नूं न्यूक्लियर रिएक्शंस कहिंदे आ, न्यूक्लियर ट्रांसम्यूटेशन। तो दिस इज़ डिफरेंट, एक ए चेंज है। तो दीज आर 4-5 लिटल डिफरेंसिज बिटवीन द डाल्टन एटोमिक थ्योरी एंड मॉडर्न एटोमिक थ्योरी। बाय एंड लार्ज डाल्टन एटोमिक थ्योरी इज़ करैक्ट टूडे ऑल्सो। बस ये थोड़ियाँ जी उहदे च एक्सट्रा चेंजेस एड कीतियां, कि थोड़ियाँ कमियां सी उहदे च, लिटल लिमिटेशन दैट आर रिमूवड इन मॉडर्न एटोमिक थ्योरी। एंड दैन द लास्ट पार्ट ऑफ टूडे दैट इज़ वी हैव टू डिस्कस एवोगैड्रो लॉ। वट दिस लॉ स्टेट्स दैट अकॉर्डिंग टू दिस लॉ, अंडर सिमिलर कंडीशन ऑफ टेम्परेचर एंड प्रेशर, इक्वल वॉल्यूम ऑफ ऑल गैसेज कंटेन्स इक्वल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स। यदि एग्जाम्पल तो क्लीयर हो जाता बेटा, फॉर एग्जाम्पल वी हैव थ्री गैसेज ए बी सी, दैट इज़ हाइड्रोजन, क्लोरीन एंड ऑक्सीजन। जे तीनों गैसेज की वॉल्यूम भी सेम है, टैंपरेचर भी सेम है, तो प्रैशर भी सेम है, तो तिना के नंबर ऑफ मॉलीक्यूल्स भी की होंगे सेम। सपोज़ ये 1000 मॉलीक्यूल है, तो ये भी 1000 मॉलीक्यूल हो गए, ये भी 1000 मॉलीक्यूल ही हो गए। दैट मीनस गैस के जोड़े नंबर ऑफ मॉलीक्यूल्स कि डिपेंड करते हैं, कि जो टैंपरेचर प्रैशर फिक्स कर दिए तो नंबर ऑफ जोड़े मॉलीक्यूल्स है गैस के, दैट डायरैक्टली डिपेंड्स अपॉन द वॉल्यूम ऑफ गैस। वी इज डायरैक्टली प्रपोर्शनल टू एन, वेयर एन इज नंबर ऑफ मॉलीक्यूल्स ऑफ गैस। कि जो टैंपरेचर प्रैशर फिक्स है, तो जिनी वॉल्यूम बढ़ा देंगे नंबर ऑफ मॉलीक्यूल्स भी बढ़ जाएंगे, जिनी वॉल्यूम घटा देंगे नंबर ऑफ वॉल्यूम्स भी घट जाएंगे। तो जे फिक्स टैंपरेचर से आप इक्वल वॉल्यूम लें गैसिज की, तो उन्होंने नंबर ऑफ मॉलीक्यूल्स भी की होंगे, इक्वली होंगे। हुण तीनों गैसिज हैं, तिना का टैंपरेचर प्रैशर कॉन्सटेंट है, वो आप चेंज करते नहीं, ठीक है, एट कॉन्सटेंट टैंपरेचर प्रैशर। तो जे वॉल्यूम तिना की सेम है, तो इक्वल वॉल्यूम के तिना च नंबर ऑफ एटम्स या मॉलीक्यूल्स की होंगे सिमिलर। तो दैट इज़ नंबर ऑफ मॉलीक्यूल्स ऑफ हाइड्रोजन विल बी इक्वल टू नंबर ऑफ मॉलीक्यूल्स ऑफ क्लोरीन विल बी इक्वल टू नंबर ऑफ मॉलीक्यूल्स ऑफ ऑक्सीजन। तो दैट्स ऑल अबाउट द एवोगैड्रो लॉ। एंड लास्ट डेफिनेशन ऑफ टूडे इज़ बेटा एटोमिसिटी ऑफ गैस। वट इज़ मेंट बाय एटोमिसिटी ऑफ गैस? इट इज़ डिफाइंड एज द नंबर ऑफ एटम्स प्रेजेंट इन वन मॉलिक्यूल ऑफ गैस। यू नो ऑल गैसेज आर एक्सेप्ट नोबल गैसेज, ऑल गैसेज आर मेड अप ऑफ मॉलीक्यूल्स। एक गैस के मॉलीक्यूल्स के विच किन्ने एटम्स जुड़े हुए, दैट इज़ कॉल्ड एटोमिसिटी ऑफ गैस। फॉर एग्जाम्पल ऑक्सीजन गैस की एटोमिसिटी किन्नी है, 2। एक ऑक्सीजन मॉलीक्यूल दो ऑक्सीजन एटम जुड़े होंगे। ओजोन गैस की मॉलिकुलैरिटी किन्नी है, एटोमिसिटी ऑफ ओजोन गैस सॉरी दैट इज़ 3। O3 दैट मीनस एक ओजोन मॉलीक्यूल किन्ने ऑक्सीजन एटम है, 3। तो देयरफॉर एटोमिसिटी ऑफ ओजोन गैस इज़ 3। क्लोरीन की एटोमिसिटी 2। नाइट्रोजन की एटोमिसिटी 2। सिंबल के थले जिन्ना लिखा होंगे ना, दैट इज़ कॉल्ड एटोमिसिटी ऑफ गैस। दैट मीनस उन्ने एटम्स एक मॉलीक्यूल बनाते हैं जुड़ के, क्लीयर। तो दैट्स ऑल अबाउट द एटोमिसिटी ऑफ गैस। दैट्स ऑल बेटा, थैंक यू फॉर टुडे।